यह है दुनिया का एकमात्र ऐसा प्लेन जो साउंड की दोगुनी स्पीड से चलता है। मतलब आज के प्लेन 8 घंटे में जिस सफर को करते हैं ये 3 घंटे में ही कर देता था, लेकिन साल 1970 में इसे बैन कर दिया गया। क्यों? स्क्रीन पर डबल टैप करके समझिए। 2 मार्च 1969 में फ्रांस ने कॉन्कॉर्ड नाम का एक सुपरसोनिक प्लेन बनाया था जिसकी स्पीड 1354 माइल यानी 2197 किलोमीटर पर आवर थी, जो उड़ते समय पीछे से एक सोनिक वेव भी छोड़ा करती थी। लेकिन साल 1976 में इसके तेज आवाज के कारण अमेरिका वालों ने इस पर बैन लगवा दिया। हाँ, वो बात अलग है कि 4 महीने बाद बैन हट गया, लेकिन 25 जुलाई 2000 में टेक ऑफ करते समय टायर फटने के कारण इसका क्रैश हो गया और ये परमानेंटली बैन हो गई।